नमस्कार, अमर उजाला बोनस में आपका स्वागत है। मैं हूं शुभम शंकधर और आप देखना शुरू कर चुके हैं अपना मनपसंद कार्यक्रम बोनस पॉइंट। आज के खबरों के विश्लेषण के लिए हर रोज की तरह अमर उजाला बोनस के एडिटर अंशुमान तिवारी जी मुंबई स्टूडियो से मेरे साथ जुड़ गए हैं। सर, बहुत स्वागत है आपका। धन्यवाद, आप सबका स्वागत है। अंशुमान जी से चर्चा शुरू करें उससे पहले आप देखिए कुछ खबरों की झलकियां। आज किन बड़े मुद्दों पर चर्चा होगी, विश्लेषण होगा। पहली खबर पीएफआरडीए से। लगातार हम इस खबर को कवर कर रहे हैं। गिग वर्कर्स और किसानों को भी पेंशन देने की तैयारी कर रहा है पीएफआरडीए। क्या कुछ तैयारी है, इसका जायजा लेंगे। डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के लिए आधार जरूरी, सरकार का निर्देश है। लीकेजेस रोकने के लिए सरकार इस दिशा में आगे बढ़ रही है। कफ सिरप पर डब्ल्यूएचओ ने भारत से मांगी सफाई। बच्चों की मौत का मामला बड़ा संवेदनशील मामला है। ये कफ सिरप पीकर बच्चों की मौत हुई और उसके बाद डब्ल्यूएचओ ने सरकार से सफाई मांगी है। आगे भी ये बात अंतर्राष्ट्रीय लेवल तक, ग्लोबल लेवल तक पहुंच सकती है। क्या चीनी एक्सपोर्ट खोलेगी सरकार? दिसंबर के बाद इस पर फैसला लिया जाएगा कि क्या चीनी का एक्सपोर्ट खोल दिया जाए। और इसके बाद चर्चा करेंगे रेयर अर्थ सप्लाई को लेकर। चीन की जो शर्त है वो क्या है? भारत से वादा करने को कहा गया है, रेयर अर्थ मेटल की सप्लाई मिलती रहेगी। क्या कुछ वादा मांगा है, ये समझेंगे। और फिर चलते चलते एक खबर बॉलीवुड से जुड़ी कि यूके में बनेंगी बॉलीवुड की फिल्में। इंडस्ट्री के साथ करार हुआ। पहली खबर पेंशन से जुड़ी। देश में पेंशन का कवरेज बढ़ाने के लिए पेंशन रेगुलेटर पीएफआरडीए नए प्रोडक्ट लॉन्च करने की योजना बना रहा है। पीएफआरडीए के चेयरमैन ने बताया कि गिग वर्कर्स, किसानों और एमएसएमई में पेंशन की कवरेज को बढ़ाने के लिए नए प्रोडक्ट लॉन्च करने की योजना है। इसके अलावा अपने निवेश पोर्टफोलियो में कमोडिटीज को शामिल करने पर भी पीएफआरडीए विचार कर रहा है। सर, ये स्कीमें किस तरीके की हो सकती हैं? क्या कुछ होगा इन स्कीमों में नया? शुभ, देखिए, दो स्कीमें, लगभग दो महत्वपूर्ण स्कीमें, फ्लैगशिप स्कीमें अब भारत के पीएफआरडीए के पास मौजूद हैं और ये लोगों के लिए समझना ज़रूरी है। एक फ्लैगशिप स्कीम एनपीएस है और दूसरी यूपीएस है, जो केवल कर्मचारियों के लिए डिफाइंड पेंशन की स्कीम है। एनपीएस इतनी बड़ी और व्यापक स्कीम है कि उसमें कई तरीके के विकल्प तैयार किए जा सकते हैं। तो जैसा पीएफआरडीए के चेयरमैन ने कहा, हालांकि उन्होंने स्कीमों का ब्यौरा नहीं दिया किसानों के लिए और गिग वर्कर्स के लिए, लेकिन संकेत माना जा रहा है कि एनपीएस के बड़े दायरे में, एनपीएस के अम्ब्रेला के नीचे या उसके भीतर अलग अलग तरीके की स्कीमें अलग अलग लोगों के लिए, अलग अलग कर्मचारियों के लिए, जिसमें गिग वर्कर्स भी होंगे, फार्मर्स भी होंगे, एमएसएमई के लोग भी होंगे, उनके लिए लाई जाएंगी, जिसमें कि थोड़ा कंट्रीब्यूशन एम्प्लॉयर का, थोड़ा खुद पेंशन धारक का और अन्य तरीकों से इसे तैयार किया जाएगा। तो धीमे धीमे पेंशन सुधारों की गाड़ी अब पटरी पर आ गई है और कई तरीके के विकल्प मिल रहे हैं, जैसे कि एनपीएस में दिए गए हैं। पर दूसरी जो महत्वपूर्ण बात पीएफआरडीए के चेयरमैन ने कही, जो ज़्यादा महत्वपूर्ण है और जिसका बाजार में पर काफ़ी असर होगा आने वाले दिनों में, खासतौर पर कमोडिटी बाजार पर, कि पेंशन फंड्स को कमोडिटीज़ में इन्वेस्टमेंट की छूट दी जाएगी। गोल्ड और सिल्वर, पहले से ही गोल्ड सिल्वर में बड़ी तेजी है। पेंशन फंड्स का निवेश अभी तक अनुमन्य नहीं है या उसकी अनुमति नहीं दी गई है, लेकिन अगर पेंशन फंड्स गोल्ड, सिल्वर और कमोडिटीज़ में भी निवेश करते हैं तो ये एक नया तरीका होगा, नया दौर होगा, जब पेंशन फंड्स की या भारत में पेंशन की बचत की लिक्विडिटी कमोडिटी मार्केट तक भी जाएगी। तो बाजार की उत्सुकता इस बात पर रहेगी कि इन्वेस्टमेंट के नए नियम पीएफआरडीए कब घोषित करता है और पेंशन फंड्स के लिए निवेश की व्यवस्था कैसे बदली जाती है। जन कल्याण की नई केंद्रीय योजनाओं में पारदर्शिता को बढ़ाने के लिए सरकार ने योजनाओं में डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के लिए आधार से सत्यापन जरूरी कर दिया है। इसको लेकर सभी राज्यों और मंत्रालयों को निर्देश भी जारी कर दिए गए हैं। ये नियम नई योजना के साथ मौजूदा चल रही उन योजनाओं पर भी लागू होगा जिन्हें अगले वित्त वर्ष में जारी रखा जाएगा। सर, क्या मतलब है इस फैसले का? यह भी महत्वपूर्ण फैसला है। करीब 5 लाख करोड़ के आसपास का एलोकेशन सरकार ने पिछले साल सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम में किया था, जिसमें कि लोगों को तरह तरह से सहायता दी जाती है। भारत में डीबीटी को लेकर या सरकार की तरफ से चलाई जा रही स्कीम्स को लेकर एक बड़ा विवाद रहा है। विवाद ये रहा है कि क्या आधार न होने पर किसी को उसके हित लाभ से, उसके बेनिफिट से दूर रखा जा सकता है। इस पर लंबी बहस चलती रही थी, मनरेगा आते समय भी चल रही थी, लेकिन अब अंततः सरकार ने उस बहस को समाप्त कर दिया है और एक किस्म से आधार का आइडेंटिफिकेशन या आधार होना अनिवार्य सा कर दिया गया है। इससे पहले जब भी ऐसे नियम बनाए गए थे तो कई राज्य सरकारों ने भी इस पर असहमति जाहिर की थी। सरकार के भीतर से भी इस बात के सवाल उठे थे कि अगर कोई आदमी मनरेगा की मजदूरी कर रहा है और उसके पास आधार नहीं है तो क्या उसे मनरेगा की मजदूरी नहीं मिलेगी या उसे मुफ्त अनाज नहीं मिलेगा। लेकिन अब इस मामले को सेटल कर दिया गया है। ऐसा संकेत है कि वित्त मंत्रालय ने अलग अलग विभागों को भी इस तरीके का आदेश भेजा
है और राज्यों को भी आदेश भेजा है कि अब जितनी भी डीबीटी स्कीम है उसमें आधार का ऑथेंटिकेशन अनिवार्य और जरूरी हो गया है और आधार एनेबल्ड पेमेंट सिस्टम्स के जरिए ही ये भुगतान किया जाएगा। कफ सिरप से देश में 22 बच्चों की मौत के बाद विश्व स्वास्थ्य संगठन ने भारत से सफाई मांगी है। डब्ल्यूएचओ ने भारत से पूछा है कि जो कफ सिरप बच्चों की मौत का कारण बना है उसे क्या दुनिया के दूसरे देशों को एक्सपोर्ट किया गया था। क्या भारत के जवाब के बाद डब्ल्यूटीओ उस प्रोडक्ट को लेकर ग्लोबल अलर्ट जारी कर सकता है? अब ये बड़ा सवाल है। सर, क्या दवा उद्योग की चुनौतियां हैं और ये जहर बिक क्यों रहा है? बेहद संवेदनशील और चिंताजनक और थोड़ा लोगों को परेशान करने वाली परिस्थिति है, क्योंकि जो देश एक तरफ 6G की बात कर रहा है, सेमीकंडक्टर की बात कर रहा है और बायोमेट्रिक पेमेंट सिस्टम की बात कर रहा है, वो दवाओं की जांच के लिए, पड़ताल के लिए एक ऐसा सिस्टम नहीं क्रिएट कर पाया जहां से ये जहरीली और नकली दवाएं ना बिकें। अगर आप देखें कि भीतर की परिस्थिति क्या है, इसलिए हम थोड़ा सा विस्तार से गहराई में जाकर ये समझने की कोशिश करते हैं कि भारत के दवा उद्योग के भीतर परिस्थिति क्या बनी हुई है। क्योंकि दवा में जहर मिलाना तो उससे बड़ा कोई अपराध नहीं है। पीड़ित व्यक्ति को जो इलाज तलाश रहा उसे मौत की दवा दे दी जाए बच्चों को शायद इससे बड़ा मानवीयता में अपराध नहीं। समस्या क्या है भीतर से, ये समझने की जरूरत है और ये इस पर सरकार से की जवाबदेही बनती है इतने लोगों बच्चों की मौत के बाद। बीते एक साल में 3104 के आसपास सैंपल्स नॉन स्टैंडर्ड क्वालिटी या एनएसक्यू के पाए गए। ये सैंपल्स थे केवल जो रैंडमली उठाए गए होंगे। आप मान सकते हैं कि कितना बड़े मात्रा में बाजार में दवाएं ऐसी उपलब्ध हैं जो स्टैंडर्ड क्वालिटी की नहीं है। इसमें 245 दवाएं तो सिरे से नकली निकली। ये भी सैंपलिंग है। टन्स की संख्या में, लाखों की संख्या में दवा की शीशियां बाजार में जाती हैं और ये कोई आम दवाएं नहीं है। एंटीबायोटिक्स में और बच्चों की खांसी की कफ सिरप में जहरीले तत्व पाए गए जो कि प्रिस्क्रिप्शन से मिल रही हैं। डॉक्टर से इसको प्रिस्क्राइब कर रहे हैं। बाजार में आमतौर पर ओवर द काउंटर इन दवाओं की बिक्री नहीं होती नियमों के हिसाब से। और इनमें जो केमिकल मिलाया गया वो लिक्विड सोप में मिलाया जाता है जिसको डीजी कहा जाता है और इसे पीकर बच्चे मरे। अब गरीब बच्चों का, क्रॉनिक मरीजों का इससे भरोसा टूटा। डॉक्टर्स के पास विकल्प नहीं थे, दवाएं देना बंद हो गया। क्या करे सरकार क्या इतना नहीं कर सकती कि सभी बैचों की नियमित टेस्टिंग करा सके, बारकोड ट्रैकिंग करा दी जाए, बेहतर लैब्स बना दिए जाए कि इन दवाओं के ऊपर, और ये कोई बहुत बड़ी साइंस इसमें नहीं है जो नहीं हो पा रही। ऐसा क्यों नहीं हो पा रहा? दूसरी वजह देखिए, भारत में 10,500 यूनिट्स हैं दवाओं की जिनमें केवल 20% WHO GMP मानकों पर चलती हैं। 20% दवाएं, बाकी सारी यूनिट्स के भीतर क्या बन रहा है, कैसे निकल रहा है, किसी को पता नहीं। स्टेट ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन में लोगों की कमी है। एक इंस्पेक्टर 50 फैक्ट्रीज को देखता है, निगरानी है ही नहीं। ग्रामीण इलाकों में और दूर दराज के इलाकों में जो दवा के प्लांट लगे हैं छोटी कंपनियों के, उनको कोई जांचने वाला नहीं है। क्यों नहीं भारत में वन नेशन वन रेगुलेटर हो सकता है? क्यों ऐसा नहीं हो सकता कि सेंट्रल और स्टेट के बीच में रेगुलेटरी तालमेल बनाया जा सके या एक रेगुलेटर के अंदर दवाएं लाई जाए, इंस्पेक्टर बढ़ाए जाएं और WHO के अनुरूप सारी दवाएं बनाई जाए। केवल कुछ ही कंपनियां ऐसी हैं जो WHO के अनुरूप बनाती है, बाकी अपने मनमाने ढंग से बनाती हैं। सबसे बड़ी समस्या है ट्रेसिबिलिटी की। जो दवाएं फैक्ट्री से निकल रही हैं उनको ट्रेस करना, ट्रैकिंग करना मुश्किल है और इसीलिए इनको मास रिकॉल नहीं किया जा सकता। दवाएं बाजार में पहुंच चुकी होती हैं, बढ़ती चली जाती हैं और इसलिए बच्चों की हमने इतनी मौतें देखी हैं। MSMEs अपनी लागत बचाने के लिए, ज़्यादा मुनाफा कमाने के लिए खराब और जहरीले केमिकल मिलाते हैं। इसमें कोई बड़ी बात नहीं कि इसमें ब्लॉकचेन ना लगाई जा सके, ट्रैकिंग नहीं की जा सके। सबसे बड़ी बात है, देखिए आज इस दवा कंपनी के प्रमुख को, अधिकारी को गिरफ्तार किया गया। 961 केस हैं सरकार के डेटा में, लेकिन ना तो किसी को सख्त सजा मिली है, ना फैक्ट्री बंद हुई है। और दोबारा लाइसेंस मिल जाता है, ब्रांड का नाम बदल जाता है, मिलावट दोहराई जाती है और नए ब्रांड से दवा बाजार में मिलने लगती है। तो ये वो बुनियादी समस्याएं हैं जो समस्याएं हमको दिखाई दे रही हैं इस समय दवा के उद्योग के भीतर, और जिस वजह से भारत की, वर्ल्ड की फार्मेसी की साख बुरी तरह चौपट हो रही है। और इसीलिए WHO ने फिर पूछा है। पिछले साल भी WHO का सवाल आया था। सर, दूसरा सवाल ये कि अब जो ये जवाब मांगा गया है, क्या आपको लगता है इसका क्या असर हो सकता है? WHO ने दो टूक तौर पर पूछा है कि ये दवा आपने दुनिया के किसी देश को तो नहीं बेची थी जैसे जो अपने यहाँ के लोगों को आप पिला रहे थे, जैसे कि गाम्बिया को गई थी, कजाकिस्तान को गई थी और पूरी वहाँ तो 100 से ज़्यादा लोग मरे थे। क्योंकि WHO की चिंता ये है कि दवाएं कहीं ना कहीं किसी दूसरे व्यवस्था से किसी ऐसे देशों में चली जाएंगी जिन देशों में और भी ज़्यादा ढीला ढाला जाँच का प्रकरण की व्यवस्था है। दुनिया के बहुत सारे देश ऐसे हैं जिनसे भारत
भारत दवा आयात करते हैं और वहाँ अमेरिका जैसी एफडीए जैसे अप्रूवल की व्यवस्था नहीं है। आने वाले दिनों में इसका खतरा यह है कि भारत से जाने वाले एंटीबायोटिक्स पे कफ सिरप पर प्रतिबंध लग सकता है दुनिया में, क्योंकि लगातार हम दूसरी बार ये स्थिति को देख रहे हैं और इससे निर्यात पर, भारत के निर्यात पर बड़ा असर पड़ेगा, छवि खराब होगी। पर सबसे बड़ी बात यह है कि भारत के भीतर उन लोगों का क्या होगा जिन्हें ये पता ही नहीं है कि उनको डॉक्टर एक दवा लिख कर दे रहा है और बाजार से दवा लेकर दे रहे हैं और अपने बच्चे की खांसी ठीक करने के लिए और बच्चा उसे पीकर मर जाता है। तो ये बेहद संवेदनशील से ज़्यादा बेहद शर्मिंदगी भरा मामला है भारत के नियामकों के लिए, दवा नियामकों के लिए। देश में तेजी से हुए डिजिटल विस्तार के बावजूद शहरों के मुकाबले गांव में मोबाइल की पहुंच कम है। इंटरनेट टेस्टिंग फर्म ओकला की रिपोर्ट बताती है कि जून अंत तक देश के शहरों में तो मोबाइल पेनिट्रेशन 125% से ज़्यादा थी, लेकिन गांव में ये 58% के करीब है। देश में औसत मोबाइल पेनिट्रेशन करीब 83% दर्ज किए गया है। सर, गाँव में मोबाइल का पेनिट्रेशन कम क्यों हुआ, इसकी क्या वजह आपको लगती है? ये जो संशोधित आंकड़ा आया ये भी चौंकाने वाला है। इससे पहले तक जो आंकड़े आ रहे थे उसमें पूरे भारत में माना जा रहा था कि 100% से ज़्यादा 120% तक मोबाइल की डेंसिटी है, यानी औसतन प्रति व्यक्ति तो एक मोबाइल है ही। कुछ लोगों के पास 2 कनेक्शन भी हैं। लेकिन अब इसमें ये दिख रहा है कि पहली चीज तो भारत में सभी लोगों के पास मोबाइल नहीं है। मोबाइल का पेनिट्रेशन पूरे भारत में अभी भी 100% नहीं हुआ है। ये बाजार का पोटेंशियल भी दिखाता है। ये भी बताता है कि तमाम जो दावे किए जाते हैं सबके हाथ में मोबाइल पहुंचने के, वो नहीं हुए हैं। ये अभी भी 90% से 85% से नीचे आंकड़ा ये बता रहा है। ये 2025 की पहली छमाही का आंकड़ा है। हालांकि पिछले साल ये आंकड़ा थोड़ा ज्यादा था। तो हाल में ऐसा हुआ है कि बहुत जगह मोबाइल कनेक्शन बंद हुए हैं, कई सारे कनेक्शन रद्द भी किए गए हैं तमाम सुरक्षा कारणों से। उसका असर भी हमें इस मोबाइल पेनिट्रेशन पे, डेंसिटी पर दिखाई दे सकता है। शहरी इलाकों में 125% की डेंसिटी है, मतलब एक लोगों के पास प्रति 1 पर्सन एक फोन है, बल्कि कुछ लोगों के पास एक से ज्यादा है। ग्रामीण इलाकों में अचानक मोबाइल की डेंसिटी बेहद कम दिखाई दी है, 60% के से कम है। यह भी आंकड़ा थोड़ा चौंकाने वाला है, क्योंकि 1 साल पहले तक माना जा रहा था कि देश के रूरल इलाकों में लगभग हर जगह फोन है। लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि फोन की महंगाई, दरों की महंगाई ने घरों को अब मल्टीपल फोन कनेक्शन से 1 या 2 फोन कनेक्शन पर रोक दिया है। जो वही हमें इस आंकड़े में दिखता है कि परिवारों में 1 फोन है, शायद पूरे परिवार के सारे सदस्यों के पास ये फोन नहीं है। जबकि उम्मीदें की जानी चाहिए कि भारत के हर घर में, हर व्यक्ति के पास कम से कम मोबाइल फ़ोन होना चाहिए। तो इसके पीछे कई सारी वजह हैं। इसके पीछे वजह है मोबाइल हैंडसेट की कीमतें बढ़ने का है, ग्रामीण इलाकों में मोबाइल डेटा की उपलब्धता का है, डेटा की कॉस्ट ऊपर होना है, और लगातार टैरिफ में बढ़ोतरी इसकी प्रमुख वजहें हो सकती हैं। तो ये इस समय जबकि मोबाइल कांग्रेस चल रही है, भारत 6G लॉन्च करने की तैयारी कर रहा है, 5G को लेकर नए प्रयोग चल रहे हैं, तो ये आंकड़े हमें ये बताते हैं कि मोबाइल को अभी ग्रास रूट तक पहुंचने में बाधाओं का सामना करना पड़ रहा है। 1 अक्टूबर से शुरू होने वाले चीनी वर्ष 2025-26 में चीनी के एक्सपोर्ट को खोलने के लिए सरकार दिसंबर के बाद फैसला ले सकती है। चीनी की स्थिति देखने के बाद एक्सपोर्ट खोलने पर फैसला हो सकता है। हालांकि इंडस्ट्री को इस साल देश में चीनी उत्पादन ज़्यादा होने की उम्मीद है। जुलाई में चीनी इंडस्ट्री की तरफ से जारी अनुमान में कहा गया है कि इस साल देश में चीनी उत्पादन 18% तक बढ़ सकता है और यह बढ़कर 349 लाख टन तक जा सकता है। सर, क्या संभावना नजर आ रही है? 18% का जंप 1 साल में काफी बड़ा जंप है। लगता है आपको कि एक्सपोर्ट खोले जाएंगे? हाँ, बड़ी बढ़ोतरी है। और अगर मैं आंकड़ा देख रहा हूँ, 80 लाख टन का कैरी ओवर स्टॉक भी है करंट शुगर सीजन शुरू होने से पहले। तो स्टॉक्स की अच्छी स्थिति भी अच्छी है चीनी मिलों के पास। और अगर मानसून से होने वाला नुकसान कम रहता है, जो मानसून की लेट रेन हुई है, बाढ़ हुई है, हालांकि गन्ने की फसल को उसका नुकसान थोड़ा सीमित माना जाता है, अगर वो नुकसान सीमित रहता है तो फिर चीनी का उत्पादन देश में पर्याप्त से ज़्यादा होगा और स्टॉक भी पिछले साल का मौजूद है, तो सरकार इसे खोलने पर विचार कर सकती है। हालांकि अभी बहुत स्पष्ट नहीं है। जनवरी में एक छोटा सा पायलट सरकार ने किया था, शुभम आपको याद होगा, जब 1 साल के लिए चीनी के स्टॉक्स को देखते हुए निर्यात खोला गया था। कीमतों पर थोड़ा बहुत असर पड़ा था खुले बाजार में, पर बहुत ज़्यादा असर नहीं था। लेकिन निर्यात बढ़ाने के लिए शायद सरकार इस साल के क्रशिंग सीजन को देखते हुए और स्टॉक को देखते हुए फैसला ले। लेकिन यह फैसला किसी भी स्थिति में मुझे नहीं लगता कि दिसंबर जनवरी से पहले लिया जा पाएगा, क्योंकि एक बार जब क्रशिंग का सीजन शुरू हो जाए और चीनी के उत्पादन के सही आकलन आ जाए, तभी सरकार इस मामले में फैसला ले पाएगी।
कैपिटल मार्केट में तकनीक आधारित थर्ड पार्टी प्लेटफॉर्म और क्लाउड आधारित प्लेटफॉर्म की भागीदारी बढ़ने से बाजार में नए तरह के रिस्क पैदा हो रहे हैं और कई बार तो ये रिस्क मौजूदा रेगुलेटरी दायरे से बाहर भी होते हैं। सेबी चीफ तुहिनकांत पांडे ने ये कहा है, उन्होंने कहा कि तकनीक आधारित नए प्लेटफॉर्म की भागीदारी बढ़ने की वजह से साइबर सिक्योरिटी और डेटा चोरी की चुनौती भी बढ़ रही है। सर, किस खतरे की तरफ आगाह कर रहे हैं सेबी चीफ? सेबी चीफ उस खतरे की तरफ आगाह कर रहे हैं जिसको अलग अलग तरीके से बैंक और सेबी संकेतों में, इशारों में या कानूनों के तहत करते रहें, क्योंकि चूंकि एक नेटवर्क्ड इकोनॉमी में पूरी दुनिया है तो बहुत सारे बैंक, बहुत सारे फिनटेक कंपनियां और ब्रोकरेजेस नई तकनीकों का इस्तेमाल कर रहे हैं जिसमें लोगों के डेटा प्राइवेसी सुरक्षित नहीं है, काफ़ी डिस्ट्रीब्यूटेड डेटा है और ये जिस तरीके का बाजार है इसमें सोल्यूशंस को लगाने के लिए, यूज़ करने के लिए मंजूरियों की कमी है। तो इसकी तरफ सेबी चीफ इशारा कर रहे हैं, खासतौर पर ब्रोकरेज के स्तर पर ऑनलाइन ट्रेडिंग में इस तरीके के जोखिम है। हालांकि सेबी चीफ ने अपनी तरफ से भी तकनीक के इस्तेमाल को बढ़ाने की बात कही है। उन्होंने कहा है कि वे एक टूल बना रहे हैं जिसका नाम AI ड्रिवन एडवर्टाइजमेंट रिव्यूअर है, जो तमाम सूचनाएं कंपनियों के मामले में प्रसारित की जाती हैं जिनसे बाजार में स्टॉक्स मूव होते हैं, उनको रीड करने के लिए पढ़ने की व्यवस्था करेगा। सेबी खुद अपने कामकाज में, अपनी मॉनिटरिंग में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का उपयोग बढ़ाने जा रहा है। ये बात भी सेबी चेयरमैन ने कही है। भारत को हैवी रेयर अर्थ सप्लाई शुरू करने से पहले चीन ने भारत को ये भरोसा देने को कहा है कि चीन से सप्लाई होने वाले रेयर अर्थ का इस्तेमाल भारत सिर्फ अपनी ज़रूरत के लिए करेगा, आगे अमेरिका को उनका एक्सपोर्ट नहीं करेगा। भारतीय कंपनियों ने रेयर अर्थ की सप्लाई के लिए चीन में जो सर्टिफिकेट दिए हैं उनमें कहा गया है कि चीन से आने वाले रेयर अर्थ का इस्तेमाल हथियार बनाने में नहीं होगा। चीन ने रेयर अर्थ एक्सपोर्ट के लिए कठिन शर्तें सिर्फ भारत पर ही नहीं लगाई हैं बल्कि कई अन्य देशों पर भी लगाई हैं। सर, चीन ने ये जो रेयर अर्थ पर नियम बदले हैं उसका क्या असर होगा? चीन ने इसी सप्ताह सोमवार को, रविवार के बाद से रेयर अर्थ के एक्सपोर्ट के अंतर्राष्ट्रीय नियमों में बड़ा बदलाव किया है और जिसे लेकर भारत भी प्रभावित है, यूरोप भी प्रभावित है और अमेरिका पर भी असर पड़ रहा है। चीन लगातार बहुत तेजी के साथ रेयर अर्थ को लेकर जो अपनी ताकत है उसका एक मजबूत इस्तेमाल कर रहा है, जिसे आप एक्सपोर्ट का वेपनाइजेशन भी कह सकते हैं, जिसे अमेरिका ने अपने बाजार का इस्तेमाल किया। चीन ने जो बड़े बदलाव किए हैं उसमें अब लाइसेंस के बिना तो रेयर अर्थ दिया ही नहीं जाएगा। एक्सपोर्ट के लाइसेंस के बिना चीन से रेयर मंगाना असंभव होगा। इसके ये जो अच्छे रेयर अर्थ हैं, प्रोसेसिंग टेक्नोलॉजी के निर्यात के लिए और डुअल यूज के लिए चीन अब अलग से लाइसेंस देगा। डुअल यूज का मतलब यह है कि अगर आप इसका इस्तेमाल ऑटोमोबाइल में कर रहे हैं तो ये सुनिश्चित किया जाएगा कि वो तकनीक, वो रेयर अर्थ रक्षा डिफेंस में ना चला जाए। रक्षा के लिए, सेमीकंडक्टर के लिए, सैन्य आपूर्ति से जुड़े विदेशी संस्थानों को तो अब रेयर अर्थ मिलना लगभग असंभव हो गया है। अमेरिका के लिए बेहद चुनौतीपूर्ण खबर है क्योंकि अमेरिका के मिसाइल कार्यक्रम को अभी भी चीन का रेयर अर्थ चाहिए। इसके अलावा चीन खनन की, प्रोसेसिंग की और उत्पादन की जो पूरी सप्लाई चेन है उस पर भी मजबूती से नियंत्रण कर रहा है। कुछ नए नियम जो हैं वो तुरंत लागू किए गए हैं, कुछ इससे 1 दिसंबर 2025 से लागू होंगे। एक और दिलचस्प घटनाक्रम जो इन सुर्खियों के बीच निकल कर आ रहा है कि चीन ने मलेशिया के साथ एक साझेदारी की है जहां पर चीन रेयर अर्थ की रिफाइनिंग और प्रोसेसिंग के लिए निवेश कर रहा है, जबकि रेयर अर्थ मलेशिया की जमीन से निकलेगा। चीन ने इस तरीके की कोशिश दुनिया के कई देशों में की है जहां रेयर अर्थ के स्टॉक्स हैं पर रिफाइनिंग प्रोसेसिंग की क्षमता नहीं है। तो एक नई रणनीति है जिससे चीन पूरी विश्व के अलग हिस्सों में फैले हुए रेयर अर्थ को भी नियंत्रित करने की कोशिश कर रहा है। सर, एक और सवाल यहां पर यह कि अब इसके बाद फिर रेयर अर्थ का बाजार आपको किस दिशा में जाता दिख रहा है? ट्रंप की कोशिश, यूरोप की कोशिश और भारत की कोशिश, भारत के प्रधानमंत्री भी चीन होकर आए। रेयर अर्थ को लेकर चीन का रुख प्रतिदिन, प्रति महीने ज़्यादा से ज़्यादा सतर्क होता जा रहा है और दुनिया के देशों के लिए अब बड़ी चुनौती है कि वो इन निर्यात प्रतिबंधों का, इस निर्यात लाइसेंसिंग का सामना कैसे करें। इसलिए बाजार में कुछ बंटवारा दिख रहा है, जैसे कि कुछ लाइट रेयर अर्थ हैं, नियोडाइनियम जैसे, इनकी सप्लाई में दिक्कत है पर ये इनकी कीमतें स्थिर हैं क्योंकि इनकी प्रोसेसिंग की चुनौती है। मीडियम और हैवी रेयर अर्थ हैं जैसे डिस्प्रोसियम वगैरह हैं, इनकी मांग कम है, कीमतें टूटी हैं, लेकिन रक्षा और इलेक्ट्रिक वाहन के लिए ज़रूरी हैं जहां चीन का नियंत्रण मौजूद है। तो अब दुनिया के देश सोच रहे हैं कि वो अलग अलग तरीके से के खनिज के लिए अलग अलग रणनीति बनाएं और वैकल्पिक स्रोतों पर विचार करें जहां से नई सप्लाई चेन बनकर आ जाए। फिलहाल जो चीन के नए फैसले हैं उन फैसले से रक्षा
गया चिप कंपनियों के लिए ऑटोमोबाइल कंपनियों के लिए फिर रेयर अर्थ की आपूर्ति में, मैग्नेट्स की आपूर्ति में देरी हो सकती है और रेयर अर्थ से बने उत्पाद जो चीन से आते हैं उनमें भी नियंत्रण उनको लेकर भी उनकी सप्लाई में भी बाधा आ सकती है। अमेरिका, ईयू, जापान कोशिश कर रहे हैं कि चीन पर निर्भरता कम की जाए, कहीं दूसरी जगह से व्यवस्था की जाए। अमेरिका का एक माइन टू मैग्नेट प्लान है और ईयू अलग अलग देशों से साझेदारियां कर रहा है। चीन दूसरी तरफ प्रोसेसिंग में बड़े निवेश कर रहा है, जैसा आपने शुरुआत में बताया। फिलहाल रेयर अर्थ की आपूर्ति को लेकर, उसकी सप्लाई चेन को लेकर जो पिछले 1 साल से असमंजस बना हुआ था वो वैसा ही बना हुआ है। भारतीय ग्राहकों के लिए, भारत के निवेशकों के लिए इसका फलित और अर्थ ये है कि जीएसटी की कमी के बाद जो ऑटोमोबाइल की कीमतों में गिरावट आई है या कटौती हुई है वो आने वाले दिनों में शायद जारी नहीं रह पाएगी अगर चीन की निर्यात की सख्ती और ज़्यादा बढ़ती चली गई, जो कि भारत के लिए अभी बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। हम भी एक दौर में देख चुके हैं कुछ महीने पहले जब भारत में रेयर अर्थ की कमी थी और 2 व्हीलर और 4 व्हीलर कंपनियों को पर्याप्त मैग्नेट्स नहीं मिल पा रहे थे। चीन के साथ व्यापार रिश्तों को सरल बनाने के लिए, अच्छा बनाने के लिए भारत ने हाल के दिनों में चीन से कई तरह के इंपोर्ट पर एंटी डंपिंग ड्यूटी हटा ली है। रिपोर्ट ऐसी है कि कई एंटी डंपिंग ड्यूटी की म्याद खत्म हो चुकी थी और उन्हें आगे नहीं बढ़ाया गया है। चीन के अलावा कुछ और देशों से भी इंपोर्ट की सख्ती को घटाया गया है। घरेलू स्तर पर मैन्युफैक्चरिंग के लिए कच्चे माल की ज़रूरत को देखते हुए सरकार ये कदम उठा रही है। सर, किन चीज़ों पर एंटी डंपिंग ड्यूटी हटाई गई है? चीन के साथ भारत रिश्ते बेहतर करने की कोशिश कर रहा है। कल भी हमने बात की थी कि चीन से निवेश की तैयारी चल रही है। नीति आयोग ने अपनी तरफ से इशारा किया है और अब उसी तरफ से आगे बढ़ते हुए भारत ने कुछ बेहद महत्वपूर्ण कंपोनेंट्स और पुर्जों पर एंटी डंपिंग ड्यूटी हटा ली है, जबकि चीन की तरफ से अभी रेयर अर्थ को लेकर उतनी उदारता नहीं बरती गई। जो लिस्ट दिख रही है उसमें चीन से आने वाले एक्सेल बीम्स जो कि कमर्शियल व्हीकल में इस्तेमाल होते हैं, बड़े ट्रक्स में इस्तेमाल होते हैं, बसेस में तैयार होते हैं, इन पर 2008 में डंपिंग ड्यूटी लगाई गई थी और तब से सबसे लंबे समय से चलने वाली एंटी डंपिंग ड्यूटीज में से एक है जो अब जो खत्म हुई है और इसे अब आगे नहीं बढ़ाने का फैसला किया गया है। इससे चीन से इन कंपोनेंट्स का इंपोर्ट आसान हो पाएगा भारत में और भारत के ऑटोमोबाइल उद्योग को इसका फायदा मिल पाएगा। इसके अलावा भी कुछ और देशों से आने वाले सामानों पर, कंपोनेंट्स पर, मेटल्स पर भारत ने एंटी डंपिंग ड्यूटी कम की है। ये अगर आप समग्र रूप से देखें तो ये भारत की तरफ से अपने बाजार के उदारीकरण का, बाजार में बाधाएं सीमित करने का, कम करने का संकेत है उन देशों के लिए जिनके साथ भविष्य में भारत अपने व्यापारिक संबंधों को और ज़्यादा गहरा करना चाहता है, अमेरिका के साथ किसी समझौता न होने की स्थिति में। तो ये एक महत्वपूर्ण पहल है। इसका असर हमें भारत के बाजारों में कई ऐसे उत्पादों की आपूर्ति बढ़ने के तौर पर मिलेगा जो अभी तक डंपिंग के, एंटी डंपिंग के दायरे के तहत आते थे। भारतीय फिल्म इंडस्ट्री अब ब्रिटेन में फिल्म प्रोडक्शन का काम करेगी। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री केर स्टारमर की 2 दिन की भारत यात्रा पर कई प्रोडक्शन कंपनियों ने ब्रिटेन में फिल्म प्रोडक्शन को लेकर करार किया है। इन कंपनियों में यशराज फिल्म्स भी शामिल है। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ने बताया कि भारतीय कंपनियां अगर यूके में फिल्म प्रोडक्शन करती हैं तो इससे यूके में करीब 3,000 लोगों को 3,000 रोजगार तैयार होंगे। सवाल सर यही है कि क्या तैयारी है और भारत के साथ किस तरीके का नया सहयोग हो सकता है? डोनाल्ड ट्रंप ब्रिटेन और भारत के लंदन और मुंबई की फिल्म इंडस्ट्री को करीब ले आए हैं। सितंबर के एंड में डोनाल्ड ट्रंप ने अपने यहाँ आने वाली फिल्मों के इंपोर्ट पर 100% टैरिफ लगा दिया था और ये कहा था कि जो अमेरिका की कल्चरल इकोनॉमी का बड़ा हिस्सा दुनिया ने छीन लिया, उसे वो वापस ला रहे हैं। जो सबसे बड़े एक्सपोर्टर हैं अमेरिका के बाजार को, उनमें भारत भी है और यूके भी है। यूके के स्टूडियोज़ वहाँ प्रोडक्शन करते हैं, वहाँ के स्टूडियोज़ प्रोसेसिंग कराते हैं। यूके की एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री काफ़ी बड़ी है और भारत तो खैर उससे ज़्यादा बड़ा है। भारत बड़ा निर्यातक है क्योंकि भारतीय डायस्पोरा के लोग रहते हैं। इसके अलावा कोरिया भी एक बड़ा एक्सपोर्टर है, अफ्रीकी देश भी बड़े एक्सपोर्टर हैं। तो ट्रंप का जो झटका था उससे भारत को भी झटका लगा क्योंकि भारत की फिल्मों की टिकटें वहाँ जो $10-11 की थी वो $18 से $20 की हो गई और ब्रिटेन के लिए तो बाजार ही खत्म हो गया। तो इसलिए बॉलीवुड की तो करीब 40 से 60% कमाई अमेरिका से हो रही थी जो अब घटने जा रही थी। तो अब कीयर स्टारमर या ब्रिटेन भारत को के इस पूरे बाजार को, फिल्म डिस्ट्रीब्यूशन के बाजार को भी और फिल्म मेकिंग के बाजार को भी, इसे लंदन में होस्ट करना चाहते हैं और इसलिए काफ़ी बड़ा प्रतिनिधिमंडल लेकर मुंबई आए हैं जिसमें कई फिल्म कंपनियों के सीईओ हैं, 125 से ज़्यादा लोग मौजूद हैं। भारतीय फिल्म उद्योग के लिए एक राहत की बात है
कि उनकी फिल्में, तैयार फिल्में जो कि अमेरिका में जाती तो बेहतर प्रदर्शन करती, से सैयारा के मामले में कहा जा रहा है यहाँ की करीब $6 मिलियन के आसपास की कमाई हो सकती थी। अब अमेरिका में इसको डिस्ट्रीब्यूशन करना भी मुश्किल है, और अमेरिका में भारतीय फिल्मों के प्रीमियर भी खत्म हो जाएंगे। अब इनका प्रीमियर फोकस यूके में, यूरोप, एशिया और ऑस्ट्रेलिया पर होगा। तो इसलिए ये इस पेशकश को, लंदन की पेशकश को भारत के फिल्म उद्योग ने हाथों हाथ लिया है। यूके की चुनौती ये है कि यूके को भारतीय बाजार चाहिए, भारतीय फिल्म निर्माता चाहिए जो वहाँ जाकर शूट करें, उद्योग और वहाँ रोजगार जनरेट करें। जैसा कि शुभम ने बताया कि बॉलीवुड प्रोजेक्ट से जो एक्सपेक्टेशन है कि अगर कोई ट्रिलॉजी बनती है तो उससे 3,000 के आसपास जॉब्स बनते हैं और कई मिलियन पाउंड्स की इनकम यूके की अर्थव्यवस्था को होगी। और इसलिए यशराज फिल्म्स ने, एनएफडीसी ने और यूके के स्टूडियो ने मिलकर एक ज्वाइंट प्रोडक्शन का करार किया है और इसके अलावा भारतीय स्टूडियोज को आमंत्रित किया गया है कि वो यूके में जाकर फिल्म उत्पादन, फिल्म निर्माण शुरू करें। तो ये था आज का हमारा बोनस पॉइंट। पूरी उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। बहुत शुक्रिया आप लोगों का। कोई सवाल हो, सुझाव हो तो लिखना ना भूलें। और अगर आपने अब तक गोल्ड के वेबिनार पे रजिस्ट्रेशन नहीं किया तो मैं फिर याद दिला दूं, कुछ ही घंटे बाकी रह गए हैं। ये गोल्डन मौका अपने हाथ से जाने ना दीजिए। अगर रजिस्टर नहीं किया है तो रजिस्टर कर लीजिए, स्कैन कर लीजिए, नीचे व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, इस व्हाट्सएप नंबर पर फ़ोन कर लीजिए। कोई ख़ास ऑफ़र चाहिए, कोई और सहूलियत आप चाहते हैं, सुबह की जगह शाम देखना चाहते हैं, किसी भी तरीके की आपको कोई रुकावट आ रही है अगर इस वेबिनार को देखने, सुनने, ज्वाइन करने में, तो इस नंबर पर आप फ़ोन कर पूछ सकते हैं। नंबर आपकी स्क्रीन पर है 9354027995। फिलहाल इजाज़त दीजिए, कल फिर मिलूंगा आपसे। नमस्कार।